हेलो निधि मैम, गुड इवनिंग। हेलो सर, गुड इवनिंग। गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, पेरेंट्स, टीचर्स, वेलकम टू लिटिल फ्लावर पब्लिक स्कूल वर्चुअल अरीना। टुडे वी आर ऑल गैदर्ड हियर फॉर किड्स मेडिटेशन सेशन। टुडे इज आवर फर्स्ट सेशन एंड होप वी विल डू मोर आफ्टर दिस। एंड आई लाइक टू वेलकम मिस निधि गोयल विद अस। शी इज life coach and cosmic energy healer. Welcome ma'am once again on our in the Little Flower School. So we thank you, sir. The next 3 minutes, let's all join, and we already live on Facebook. You can start with your intro session. Okay, hello friends, how sir, there is an echo in my Your voice is clear to me, loud and clear. Okay. Your Hello, voice friends. Loud and clear. You can start. Yeah. How are you all? Hope you are all doing well. And I have heard that your exams are coming soon. So there must be a pressure on you all. How can I see you all here? You can switch to gallery view from above. Okay. We have Hushar Singh with us, Mayuri Garg from class 7th, Himani Verma, 7th B, Anya Jain, Aditi from 8th B, Maria Khan, Prerna Agarwal, Aditi Agarwal, 7th C, Sachin Bansal, and many other. In total, around 200 students are with us, and some on Facebook as well. So we have students from all age group, right? Yeah. So I welcome you all. My name is Nidhi, and I have been meditating for quite a long time. I was at your age only when I started meditation. I was in 10th standard, and since then I haven't left the path of meditation. What it has bring to me is peace, and it has bring success in my life. I have done well in my exams. I don't have to study a lot for the exams when I used to meditate. और मैं चाहती हूँ कि ये आप सब लोगों को मिले ताकि आप लोग भी enjoy करें when you are studying for your exams and when you are at home. So आप लोग ready हैं मेरे साथ? When I can't hear you all, but you can give me the symbols like this. And like this. Thumbs up. Okay, yeah. So मुझे पता लगता रहेगा कि आप मुझे सुन पा रहे हैं, and you are with me. Okay, whenever I give instruction, you can say like this. Can you show I me can, all? No, you my, can give no, me the instruction like this. Friends, yes. I'm unmuting Anushka and like Sharma. This. Anushka, okay. You are on. So you can. Unmute. You are able to hear me properly. Yes, sir. Sir, let me know whenever I can start. I'm you just introducing. Start now, ma'am. You can start now. Hello? You can start now, ma'am. You can start. Start. Okay. Hello, friends. My name is Nidhi. I have already given my introduction to some of few students, and now I'm introducing myself to you all.
आज हम यहाँ पर सब ध्यान के लिए इकट्ठे हुए हैं एंड एंड इट्स जस्ट गुड टू सी यू ऑल एट दिस एज डूइंग मेडिटेशन. मुझे बहुत खुशी हो रही है क्योंकि मैंने भी जब ध्यान शुरू किया था मैं आप लोगों की एज की थी और आप लोगों ने काफी लोग बच्चों ने कभी पहले मेडिटेशन किया है. यू कैन डू लाइक दिस इफ यू हैवंट डन मेडिटेशन. आपने कभी मेडिटेशन किया है? यस और नो? सो ओके मतलब आप पहली बार ध्यान कर रहे हैं तो पहले मैं बताना चाहूंगी व्हाट इज मेडिटेशन. ध्यान क्या है? मेडिटेशन इज नॉट कंसंट्रेशन. जैसे आपकी टीचर्स आपको क्लासरूम्स में कहती हैं कंसंट्रेट करो बच्चों यहाँ पर कंसंट्रेट करो. आई एम सेइंग अ पर्टिकुलर थिंग दैट इज नोन एज कंसंट्रेशन. अब मेडिटेशन क्या है कि हम सब कुछ देख रहे हैं. हम क्लास भी देख रहे हैं, हम बच्चे भी देख रहे हैं, हम आसपास अपने फ्रेंड्स भी देख रहे हैं, एवरीथिंग है ना. वी आर नॉट कंसंट्रेटिंग ऑन जस्ट वन ब्लैक बोर्ड. इसको इस तरह से मैं आपको सबको समझाना चाहती हूँ कि जैसे सपोज करो आप लोग एक बंद कमरे में हो, डार्क रूम में हो एंड वहाँ पर टॉर्च ऑन हो जाए और एक पर्टिकुलर फोकस पॉइंट है ना, वहाँ पर एक फोकस हो रही है हमारी टॉर्च. तो वो फोकस पॉइंट नहीं होना चाहिए मेडिटेशन में. मेडिटेशन क्या है? जैसे सपोज एक रूम में हमने दिया जला दिया, उसकी रोशनी चारों तरफ फैल गई, टॉर्च की रोशनी एक जगह कंसंट्रेट हो गई जाके, है ना, पिन पॉइंट पे कंसंट्रेट हो गई और जो एक दिया है उसकी रोशनी पूरे चारों रूम में फैल गई. हमारा मेन मकसद है मेडिटेशन का कि जब हम मेडिटेट कर रहे हैं वी आर नॉट कंसंट्रेटिंग ऑन पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट. एवरीथिंग व्हाट इज हैपनिंग अराउंड वी हैव टू लुक इट, है ना. जैसे हम एक कोई पिक्चर देखते हैं, पूरी पिक्चर हमें देखते हैं ना, कि हम साउंड भी सुन रहे हैं, हम एक्शन सीन भी देख रहे हैं, हम मम्मी ने आवाज़ दी है, हम मम्मी को भी सुन रहे हैं, सब कुछ देख रहे हैं एक ही टाइम पे. तो और मेडिटेशन एक्चुअली में है क्या? जहाँ पर कोई विचार नहीं है, कोई थॉट्स नहीं है, कोई इमोशंस नहीं है, आपको कोई गुस्सा नहीं है किसी से, आप अपने होने को एंजॉय करो. यू आर एंजॉयिंग योर सेल्फ, है ना. उसके लिए हमें कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं है. अभी हमें एंजॉय करने के लिए हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए होती हैं? हमें अपने फ्रेंड्स चाहिए होते हैं, हमें अपनी फैमिलीज चाहिए होती हैं, हमें अपने दोस्त मतलब अगर कोई दोस्त हमसे बात नहीं करता हम उदास हो जाते हैं. वो सारा इफेक्ट हमारी स्टडीज पे भी आता है क्योंकि जब हम स्टडीज स्टडी करने बैठते हैं, पढ़ने बैठते हैं, तो क्या होता है कि हमारे अंदर वो ही चल रहा होता है कि आज उससे मेरी लड़ाई हुई है ना, और हमारा सारा ध्यान वही होता है. तो क्या होता है, तो हम गुस्से में पढ़ भी नहीं पाते अच्छी तरह. हमें ध्यान क्यों ज़रूरी है? क्योंकि हमें ये जानना ज़रूरी है कि हमारे पास अपने पास एक पर्सनल स्पेस है जहाँ हम इंजॉय कर सकते हैं. वी डोंट नीड एनीवन एल्स, है ना. उसके लिए हमें कोई ज़रूरत नहीं है कि कोई हमारा दोस्त या फिर हमारे फैमिली मेंबर्स या जिससे हमें लड़ रहे हैं वो हमारे साथ हो. वी कैन सेट फॉर हाफ एन आवर एट लीस्ट इन द होल डे एंड वेयर यू कैन एंजॉय योरसेल्फ. जैसे हमें खेल कूद में मज़ा आता है ना, सेम मेडिटेशन में आप लोगों को ऐसा होगा, धीरे धीरे मज़ा आने लग जाएगा. तो मेडिटेशन के लिए इससे पहले हम मैं आपको शुरुआत करें कि हमें कैसे कैसे करना है. एक एक स्टेज मैं बताऊंगी कि कैसे कैसे करना है. आपको पूरा फुल अपना 100% देना है, ठीक है. अगर आप अपना 100% नहीं दोगे ना तो मेडिटेशन पॉसिबल नहीं होगा. फिर आप सोचोगे कि हमसे क्यों नहीं होगा, है ना. जैसे आप सबने साइंस में पढ़ा होगा, सबसे छोटा बच्चा हमारे यहाँ पर 6th स्टैंडर्ड का बच्चा है, साइंस में ये तो पढ़ा होगा कि 100 डिग्री सेल्सियस पे ही वाटर बॉयल होता है ना. उससे पहले बॉयल नहीं होगा, खाली 100 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल होगा वाटर, है ना. तो वैसे ही जब तक हम अपना 100% एफर्ट्स नहीं देंगे मेडिटेशन के लिए तब तक हम वहां नहीं पहुंच सकते. आपको 100% देना है, ठीक है. और जहाँ पर भी आप लोग बैठे हो आप कोशिश करो आप एक कंफर्टेबल जगह पे हो, है ना. वहाँ पर आप काफ़ी देर बैठ सकते हो या फिर सहारा ले लो या फिर पीछे पिलो लगा लो या फिर कुछ भी कर लो ताकि आप
एटलीस्ट 20-25 मिनट्स आप उसी पोजिशन पे बैठे हुए हो, है ना. अपने मम्मी को भी कह दो, अपनी फैमिली मेम्बर्स को कह दो 20-25 मिनट्स के लिए मुझे डिस्टर्ब मत करना, आई एम इन मेडिटेशन. ओके. और इससे पहले हम ध्यान शुरुआत करें, मैं आपको एक स्टोरी बताना चाहती हूँ एक राजा की, कि हमें ध्यान क्यों ज़रूरी है अपनी सारी पूरी लाइफ स्टाइल के लिए, जीने के लिए. एक राजा के 3 पुत्र होते हैं, 3 सन्स, और वो सोचता है कि इनमें से सबसे अच्छा कौन है जो मेरे राज्य को संभाल लेगा. तो राजा कंफ्यूज होता है बहुत, तो वो कहता है कि मैं कहाँ जाऊँ, किसके पास जाऊँ. तो तभी एक वहाँ से सन्यासी गुजर रहा होता है और वो राजा के पास आता है. तो राजा उसे पूछता है कि मैं क्या करूँ ऐसा कि मुझे पता लगे कि मेरे 3 पुत्रों में से सबसे बेस्ट कौन है, है ना. तो वो कहता है कि चलो उनकी परीक्षा लेते हैं, जैसे होता है ना कि स्कूल में भी परीक्षा ली जाती है सबसे बेस्ट स्टूडेंट कौन है. तो सन्यासी भी कहता है चलो आओ उनकी परीक्षा लेते हैं और पता लग जाएगा कि सबसे बेस्ट आपके पुत्रों में से कौन है और आपको किसको बाद में राजा बनाना चाहिए. तो उनको वो 100 गोल्ड कॉइन्स देता है, 3 पुत्रों को वो 100 गोल्ड कॉइन्स देता है एक थैली में भर के, कि 3 पुत्रों को कि तुम इन गोल्ड कॉइन्स को ले जाओ और 1 हफ्ते के अंदर, विद इन अ वीक, तुम इस गोल्ड कॉइन से इस कमरे को भर दो. इस 100 गोल्ड कॉइन से जो भी चीज़ें आती हैं, तुम ऐसा करो कि इस पूरे कमरे को, एक बहुत बड़ा कमरा होता है, और उस पूरे बड़े कमरे को तुम भर दो. तो जो पहला पुत्र होता है राजा का, वो सोचता है कि इससे 100 कॉइन से तो कुछ नहीं आएगा, मुझे तो और चाहिए होंगे, इस मुझे तो और पैसे चाहिए, 100 कॉइन्स में आता ही क्या है जो पूरा रूम भर सके. तो वो क्या करता है कि वो जुआ खेलता है और वो 100 के 100 कॉइन्स जुए में लगा देता है और वो हार जाता है. जो दूसरा सन होता है, जो दूसरा पुत्र होता है, वो कहता है, सोचता है, वो बहुत सोचता है कि क्या 100 कॉइन से मैं क्या ले सकता हूँ, क्या चीज़ें, मतलब बहुत कम होते हैं 100 कॉइन्स उस टाइम. और तो वो सोचता है कि मैं ऐसा क्या लूँ जो पूरा महल मेरा भर सके उन 100 कॉइन से. तो वो क्या करता है, वो एक जगह जाता है और देखता है कि वहाँ खूब कचरा कूड़ा पड़ा होता है एक जगह. तो वो कहता है कि कितने का है कचरा कूड़ा, इतना मतलब ढेर ट्रक भर भर के कूड़ा करकट पड़ा होता है एक जगह. तो किसी से पूछता है कि ये कितने का है, तो वो कहता है सिर्फ 100 कॉइन्स का है, इतना सारा कूड़ा कि मतलब आपका पूरा महल भर जाए. तो उसको बड़ा अच्छा लगता है कि अरे वाह, इतना सब कुछ मिल जाएगा और पूरा ऊपर तक मेरा महल भर जाएगा, पिताजी तो बहुत खुश हो जाएंगे. और जो तीसरा होता है उसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगी. पहले जब 1 हफ्ता पूरा होता है तो राजा उस सन्यासी के साथ पहले बेटे के पास जाते हैं और वो देखते हैं कि वो बेटा रो रहा होता है. वो पूछते हैं कि तुम रो क्यों रहे हो. वो बेटा कहता है कि जो आपने 100 कॉइन्स दिए थे, मैंने उसका जुआ खेल दिया, मैंने सोचा कि ये कॉइन्स, इन कॉइन्स से आता ही क्या है, तो मैंने वो जुए में खेल दिए. लेकिन बाद में मुझे एहसास हुआ कि मैंने गलत किया. तो वो राजा निराश होकर फिर दूसरे पुत्र के पास जाता है. वो जैसे ही दूसरे पुत्र के पास जाने लगते हैं, दूर से इतनी बदबू, इतना बदबूदार, मतलब वहाँ महल में अंदर घुसा ही नहीं जा सकता. क्योंकि क्यों नहीं घुसा जा सकता, क्योंकि उस पुत्र ने तो सारा महल ही कूड़े करकट से भर दिया था. और जो तीसरा होता है, उससे दूर से ही खुशबू, सुगंध, संगीत की आवाज, और इतना मधुरमय, जैसे कि कोई पार्टी चल रही हो अंदर महल में. तो जैसे ही वो तीसरे पुत्र के पास जाते हैं तो वो देखते हैं कि उस पुत्र ने उस महल को 4 डायमेंशन से भर चुका है. जैसे जैसे हम हर जगह सुगंध भर सकते हैं, है ना, हम हर जगह संगीत भर सकते हैं. वो पूरा कमरा संगीत से, खुशबू से, सुगंध से, और विविध प्रकार की बत्तियाँ, अगरबत्तियाँ, पूरा रोशन था वो महल. और उसने अपना जो महल था वो बिल्कुल ऐसा बना रखा था कि जैसे कोई मंदिर हो.
ऐसे ही बच्चों हम सबको है ना, हम गॉड ने क्या दिया है कि हमें परमात्मा ने हमें अपनी ये बॉडी अपनी स्वासे हमारे हाथ में दी है ना, सबके पास वही लिमिटेड है, सबके पास वही 100-100 कॉइन्स है, किसी के पास कुछ एक्स्ट्रा नहीं है। हम सोचते हैं ना कि इसके पास एक्स्ट्रा दिमाग है, इसके पास एक्स्ट्रा ये है, लेकिन जो ब्रेथ्स हैं वो जो हम श्वास लेते हैं वो सबके पास सेम है ना। एवरी ब्रेथ वी टेक, हर श्वास जो हम लेते हैं वो बिल्कुल सेम है, किसी के पास ना ज्यादा है ना किसी के पास कम है। अब हमारे हाथ में हम उसको कैसे यूटिलाइज करते हैं, है ना। उसको हम ऐसे ही खो सकते हैं कि हम सोच सकते हैं कि ये क्या है, हमें नहीं जीना, हमें ये, हमें गुस्सा आता है, हमें ये आता है, हम पैम्पर्ड या फिर अपने टैंट्रम शो करते हैं अपने मम्मी पापा के आगे कि हमें ये चीज़ नहीं मिली तो हम गुस्सा हो जाते हैं। और हमारे ही हाथ में है कि हम इंजॉय करें, है ना। जो गॉड ने हमें जो ब्रेथ्स दी हैं कैसे हम इंजॉय कर सकते हैं, कैसे हम हर मोमेंट इंजॉय कर सकते हैं, तो मेडिटेशन के थ्रू हम वो हर मोमेंट इंजॉय करना शुरू कर देते हैं। तो हम मेडिटेशन स्टार्ट करें, मैं आपको स्टेप्स बताना शुरू करूं। इफ आप लोग सब रेडी हो तो शो मी थम्स अप लाइक दिस और दिस। आर यू ऑल रेडी विद मी? यस, आई कुडंट सी एवरीवन। यस, ओके, आई एम गेटिंग यू। आई वांट एवरीवन थम्स अप, देन ओनली आई एम गोइंग टू स्टार्ट। So I can see everyone is with me and कोई सोया हुआ नहीं है, सब जगे हुए हैं। Okay, and I can take name if I find anyone sleeping. Okay, so be aware. Okay, great. Everyone is awake. Yeah, I couldn't see you, Ananya. I couldn't see your video. Okay. Tejas, I couldn't see your video. Okay, everyone is ready. Great. So let's start. First, I will tell you the instructions, okay? And then we will start, okay? First step is breathe in and breathe out. Swans bahar. Pehle swans bheetar leni hai aur swans bahar. Theek hai? Aapko meri sabko awaaz aa rahi hai? Aap sabko meri awaaz aa loud and clear. So swans bheetar leni hai and jab aap bheetar swans loge, hai na, you have to fill yourself with full love, that this whole existence is loving you. Aur jab aap swans bahar chhod rahe hain, hai na, to aapko mehsoos karna hai you are in deep peace. मैं साथ साथ इंस्ट्रक्शंस देती जाऊंगी। आप कोई भी एक अच्छी कंफर्टेबल पोजीशन में बैठना जिसमें आप 20-25 मिनट्स बैठ सको आराम से। अगर आपको पीछे पिलो लगा के बैठना है ना, तो आप पीछे पिलो लगा कर बैठो ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो जब आप मेडिटेशन कर रहे हो, है ना। और जब आप मेडिटेशन कर रहे हो तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अपनी आईज क्लोज करके रखनी है। आपको ये नहीं देखना कि मैं क्या कर रही हूँ, ठीक है। आपको जस्ट अपने इंस्ट्रक्शंस फॉलो करनी है जो मैं इंस्ट्रक्शंस दे रही हूँ, और मैं देखती रहूंगी बीच बीच में कौन आंखें खोलकर इधर उधर देख रहा है, और मैं नाम भी ले लूंगी तो ताकि आप लोग थोड़ा सा मेरे साथ रहें। क्योंकि हमारा क्या है कि अगर मेडिटेशन में अगर हम आईज ओपन करते हैं ना, हमारी जितनी एनर्जी हमें मिली है ना, कॉस्मिक एनर्जी जो हमें मिली है वो सारी आईज के थ्रू बाहर निकल जाती है। सो यू हैव टू टेक दैट एनर्जी इनसाइड, है ना। हम अब अंदर की तरफ, अंदर की आंखें से देखेंगे वट एवर वी सी इनसाइड, है ना। मैं साथ साथ बोलती रहूंगी। सेकेंड इज भ्रामरी, आप सबको भौरे जैसी गुंजार करनी है, जैसे श्वास भीतर खूब लंबी गहरी श्वास लेंगे, साथ साथ करेंगे मेरे, और श्वास छोड़ते समय हमिंग साउंड करनी है। Mm-hmm.
श्वास बाहर छोड़नी है विद हमिंग साउंड, और जब तीसरा चरण में जब कहूंगी बिल्कुल रिलैक्स, तब सब कुछ छोड़ देना, कुछ भी नहीं करना, आपको लेटने का मन हो, बैठने का मन हो, जो मन हो वो करना, और अगर हो सकता है तो आप अपने रूम्स की लाइट थोड़ी डिम कर दो, है ना, ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो, लाइट से आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, थोड़ी सी डिम रहेगी लाइट्स तो बहुत अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए, ठीक है। हेलो सर, हेलो सर, सर आर यू देयर? माय मेयर, म्यूजिक इज स्टार्टेड नाउ। ठीक है, फर्स्ट है आप श्वास भीतर लेंगे और श्वास बाहर, विद म्यूजिक आपको श्वास भीतर लेनी है, विद म्यूजिक आपको श्वास बाहर छोड़नी है। आईज क्लोज कर लें, ब्रीथ इन ब्रीथ आउट, श्वास भीतर श्वास बाहर, श्वास भीतर श्वास बाहर। हर श्वास के साथ आप और प्रेममय होते जा रहे, विद ईच इनकमिंग ब्रेथ यू आर फीलिंग योर सेल्फ विद फुल लव, द होल एग्जिस्टेंस इज रेडी टू बिस्टो देयर लव ऑन यू। Breathe in, breathe out. महसूस करें हर आती श्वास के साथ आप अपूर्व शांति से भीतर भरते जा रहे, हर जाती सांस के साथ आपका सारा तनाव खत्म हो रहा, आपका सारा स्ट्रेस बाहर जा रहा हर जाती सांस के साथ। ब्रीद इन पीस, ब्रीद आउट स्ट्रेस, हर श्वास के साथ शांति भीतर, हर श्वास के साथ तनाव बाहर। म्यूजिक की रिदम के साथ श्वास चल रही, बिल्कुल रिलैक्स होके, कोई स्ट्रेस नहीं, जस्ट एंजॉय व्हाइल डूइंग इट। हम्बल रिक्वेस्ट, प्लीज क्लोज योर आईज, करते जाएं Don't let go any breath without knowing that you are taking it and living it.
Take each and every breath with full awareness. With full awareness, it's a request. Please close your eyes. Next step. भौरे जैसी गुंजार खूब लंबी गहरी सांस लेंगे और सांस छोड़ते समय हमिंग साउंड करेंगे. सांस भीतर, एंड सांस छोड़ते समय भौरे जैसी गुंजार. सभी करें आंखें बंद और खूब लंबी गहरे सांस भीतर और सांस छोड़ते समय भौरे जैसी गुंजार.
करते जाएं, दांतों को बिछने ही, जस्ट रिलैक्स एंड डू खूब लंबी गहरी सांस भीतर और सांस छोड़ते समय भौरे जैसी गुंजार, हमिंग साउंड, अ साउंड लाइक अ बी, जैसे एक बी करती है. याद करें जो आपने प्रॉमिस किया था स्टार्टिंग में, यू विल गिव योर 100%. अगर आप अपना 100% नहीं देंगे, उतना ही मुश्किल होगा ध्यान में उतरना. आखिरी 2 मिनट, गिव योर 100%, डोंट स्टॉप. Okay, stop. Just relax. बाहर का संगीत बंद हो गया, फिर भी एक संगीत भीतर गूंज रहा. Soundless sound is still vibrating inside. सब कुछ ठहर गया. आंखें बंद रखें. खूब लंबी गहरी सांस. अचानक सारा स्ट्रेस, सारी एप्रिहेंशंस सब विलीन हो गई. ऑल स्ट्रेस गॉट डिसॉल्व्ड. जस्ट रिलैक्स. अभय का एहसास. यू आर फीलिंग फियरलेसनेस. देर इज नो फियर इनसाइड. देर इज नो इमोशंस.
एक अपूर्व शांति ने हम सबको घेर लिया। जैसे कोई बच्चा मानो माँ की गोद में सोया है, बिल्कुल रिलैक्स होके विश्राम, कोई टेंशन नहीं, जस्ट फील लाइक दैट, एंजॉय योर साइलेंस। You're surrounded with immense peace. Just relax in this deep silence. You are in a stage of peace. अपने आप को छोड़ दें, जस्ट लेट यू फ्री योर सेल्फ, बिल्कुल रिलैक्स हो जाए। सांस जैसे चल रही है चलने दें, जस्ट रिलैक्स। दो चार लंबी गहरी सांस लें, टेक टू थ्री लॉन्ग डीप ब्रेथ, धीरे धीरे ध्यान से बाहर आए, अपने दोनों हाथों को आपस में मल लें, और बिल्कुल हल्के से आंखों पे लगाएं। धीरे धीरे आंखें खोलें एंड जो आपको एनर्जी मिली है उसको पूरी बॉडी पे ही टच करें। सो अब आप सबसे सुनना चाहूंगी कैसा लगा आप सबको, और कोई गाना चाहता है, कोई क्वेश्चन पूछना चाहता है, यू आर ऑल वेलकम। हमारे पास अभी 10 मिनट हैं, हम सबके क्वेश्चंस या कोई गाना कुछ भी, एनीथिंग व्हिच एनीवन वांट्स टू जस्ट रेज देयर हैंड्स एंड रोहित सर विल हेल्प अस। संभव भारद्वाज इज हियर। संभव भारद्वाज, हाय संभव। आप सबको ध्यान कैसा लगा पहले बताएं, डू यू लाइक इट? यस,
कुछ फील हुआ आपको? डिड यू फील रिलैक्स्ड? डिड यू फील सम पीस इनसाइड? ये हमने कुछ मिनट्स के लिए किया है, हम इसको और स्ट्रेच कर सकते हैं, हम जितना स्ट्रेच कर सकते हैं. और मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप सब लोग मॉर्निंग मेडिटेशन करें तो और अच्छा है. उस टाइम पे हम जब सुबह उठते हैं, देन दे आर नो थॉट्स, देर वेरी फ्यू थॉट्स, है ना. और जब आप अपनी मॉर्निंग की शुरुआत ध्यान से करेंगे, तब आपके लिए पढ़ना विल बी लाइक जस्ट मैजिक. आपको ऐसा लगेगा कि इट्स हैपनिंग, आपको एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ रहे, आप इंजॉय कर रहे हो स्टडीज. और आप जब भी ध्यान के बाद पढ़ने बैठोगे, आपका कंसंट्रेशन लेवल विल बी सुपर, है ना. तो आप घर में कभी भी कहीं भी ध्यान कर सकते हो. जस्ट टेक आउट हाफ एन आवर फॉर योरसेल्फ और लेट इट बी इन दैट मोमेंट. कोई कुछ कहना चाहता है? माही सिंगल ने हैंड रेस किया, आई एम गोइंग टू अनम्यूट हर. हेलो माही, गुड इवनिंग. माही सिंगल फ्रॉम 8th P, यू वांट टू शेयर एक्सपीरियंस? यस सर, गुड इवनिंग. हेलो हेलो, गुड इवनिंग मैम. यू कैन शेयर माही. ओके, आई लाइक दैट वेरी मच. एंड माय little brother also doing that. I also like it very much. Thank you Mahi. So will you try later? Yes. Okay, thank you. Next is Anushka Sharma. Hello Anushka. Yes sir. How's the experience? Sir, it is a very nice experience by all of us. Really, it is very nice. Thank you. And thank you ma'am for giving that us. Thank you. Thank you so much. Yashika Sharma from 6th A. Well, this is very nice meditation for us. Ma'am, thank you for giving us. I like you to ask some questions from Ashore. Bhalla is also here with us. Ashore, you want to share experience? That was a good experience for our mind. And are you with your sister as well? Riya Bhalla is also there, I think. Yes, sir. Yes, sir. Hello. Share your experience. Say hello. Hello. It was a good experience for our mind. Relax. Yes, it's good for your spirit. It's good for your body. And it's good for your mind as well. See you all together. Sambhav Bhardwaj. Hello, Sambhav. Okay, next is Dia Goyal from 6th E. Hello, Dia. Hello, good morning, sir. Good evening, sir. Sir, I have a question. Please. Can I speak? That's sure you can ask. How can I find the time to meditate in busy schedule? Yes, Nidhi ma'am, you are unmuted now. I couldn't see her. Please ask your question again, Yashika. Yashika? She is asking how they can do meditation in their busy schedule. Okay, so जब भी आप बैठने पढ़ने बैठे हो, है ना, आपके पास टेक एटलीस्ट 10 मिनट्स, है ना. और उससे पहले आप हमिंग साउंड कर लो. हमिंग साउंड हमने आज सीखी है ना, जैसे खूब लंबी गहरी सांस भीतर, एंड यू हैव टू डू लाइक हमिंग, जैसे जो एक बी की साउंड होती है. एंड टेक जितना भी आप लंबी गहरी सांस लोगे, उतना माइंड आपका रिलैक्स होगा. एंड जब भी आप पढ़ने बैठोगे, जो आप 1 घंटे में पढ़ के उठोगे, वो आप आधे घंटे में फिनिश कर लोगे, क्योंकि आपका जो कंसंट्रेशन लेवल होगा वो बहुत हाई होगा, तो ऑटोमेटिकली आपके पास टाइम आ जाएगा. यू कैन स्टार्ट बाय जस्ट
5 minutes a day, and you can increase it by every week or day. Start by 5 and take it to at least 20 minutes a day. Right, ma'am? Yes, at least 20 minutes are necessary. We have with us Aradhya Khandelwal. Yes, Aradhya. Hello, Aradhya. Aradhya, you are unmute. You can speak now. You want to do yoga here? Just message me. Okay, Aradhya is not. Yes, sir. You want to do yoga? Yes, sir. Okay. You want to perform? Your voice is not clear. So I'm unmuting other one. Tejal Bora from 6E. Hi, Tejal. Sir, you want to share something? The meditation gave us relax to our body and mind. So I want to thank all students here who all participated here. We will host next session soon, probably after your exam or in mid of your exams. So I want to request you all, you can plan something for meditation session. You can plan any song or any nice song or any dance or any soothing song or yoga session as well. So we will give you chance to perform on platform in our next class. If anybody want to do now, please share in chat with me. Ma'am, you want to share something else, Nidhi ma'am? Hello, yes, can you all hear me? Before we take a leave from you all, main aap sabse kehna chahti hu, main aap jitni hi choti thi when I started doing meditation, aur believe me or not, usne meri studies mein bahut help kari hai. I used to mere ko bahut dar lagta tha jab exams aate the pass mein, mere ko lagta tha ki चाहे मैंने पूरे साल पढ़ाई करी हो एंड दैट लास्ट मोमेंट लास्ट नाइट मुझे नींद ही नहीं आती थी कि क्या होगा क्या होगा क्या होगा. मुझे लगता है मोस्ट ऑफ यू फियर फ्रॉम ऑल दीज थिंग्स है ना. तो आप उस रात को बिल्कुल ध्यान करके सो, रिलैक्स होकर सो, है ना. अब आपने अपना 100% दे दिया है. इफ यू हैवंट गिवन योर 100% तब डरने की जरूरत है ना. पूरा 100% दो. जब भी आप पढ़ाई करो, कुछ भी काम करो, इवन इफ यू आर सिंगिंग, यू आर डांसिंग, यू आर प्लेइंग, यू आर एंजॉयिंग विद योर पेरेंट्स, अपना 100% दो. ये नहीं कि आप फोन में लगे हो, पेरेंट्स आपको कुछ कह रहे हैं, आप फोन में लगे हो, आप पढ़ रहे हो, दो चीजें एक साथ नहीं. जब भी कोई एक चीज करो, जैसे आज हमने ध्यान करा, तो ये नहीं कि आप फोन में बार बार चेक कर रहे हो. कोई भी आप एनीथिंग यू डू गिव इट योर 100%, उसको पूरी तरह से करो. एंड ये मेरा विश्वास है और ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, जब भी हम 100% होकर कोई भी चीज करते हैं है ना, उसका रिजल्ट ऑसम आता है. सो बेस्ट ऑफ लक फॉर योर एग्जाम्स एंड आई नो यू आर ऑल गोइंग टू गुड डू वेल. वी हैव वन स्टूडेंट फ्रॉम स्टडिंग हार्ड एट योर होम निधि मैम. और आप अपने पेरेंट्स की जरूर रिस्पेक्ट करें, बिकॉज एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम ऑल्सो दे आर सपोर्टिंग यू, दे आर सपोर्टिंग योर स्टडीज. एंड आप सब सेफ रहो, डू वॉश योर हैंड्स, डू वेयर मास्क, आर यू रेडी टू बी सेफ इनसाइड एट योर होम. थैंक यू. गुड सर. Dhananjay, are you ready to perform? Yes, sir. Okay, you can start now. Dhananjay is here with us from class 8th. He's playing a song for us on his keyboard. Please switch on the video, please, if you can. Thank you.
you, Dhananjay. Dhananjay, it's a wonderful keyboard you're playing. We have other students as well. Dhananjay with us on the screen. Thank you so much, Dhananjay. We really enjoyed. I hope you will play something else in our next session as well. Thank you so much. So one more student messaged me, Diya. Diya, you want to Diya Goyal from 6E. Hello, Diya. Hello, good morning. Good evening, sir. Good evening. You want to share something? Yes, sir. I will. I can give you only 2 minutes. Thought I've okay. Get out of our head and get into our heart. Think less, feel more. Okay, so you want to share any poem on this? No, sir. Okay, fine. This Thank time. You so much. Next time. Next time done. Okay. So thank you to all for joining us. Thank you, ma'am, so much. We really enjoyed Thank with you. You today. Wonderful Thank session. You, everyone. Thank you, students. All the best for your exams. And we will host next session, most probably on Tuesday or Wednesday. We'll update you on this. Thank you so much. Thank you. Bye. Bye, everyone. Good evening. Take care. Good evening. Stay home. Stay safe.